हेलो गाइस, मैं हूं सत्यम। गाइस, आज हम सीखने वाले हैं कि अपनी टाइपिंग स्पीड हम कैसे तेज करें। तो सबसे पहले हमें अपने आ जाना है एमएस वर्ड में, यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। जैसे मैं आ चुका हूं अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। वहां पे हमें टाइप करना है इक्वल RAND रैंड डॉट, फिर लिखना है हमें ओल्ड, फिर इसके बाद ओपन ब्रैकेट शिफ्ट के साथ आप प्रेस करेंगे 9 तो ओपन ब्रैकेट हो जाएगा। फिर उसमें आपको लिखना है 1, फिर लिखना है कॉमा, फिर 1, फिर शिफ्ट के साथ आप 0 प्रेस करेंगे तो ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। फिर आपको करना है एंटर। तो आपके सामने लिख कर आ गया सेंटेंस, द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग। ये एक ऐसा सेंटेंस है जिसमें आपको ए से लेकर जेड तक सारे लेटर्स देखने को मिल जाएंगे। इसे आप टाइप करिए और अपना टाइपिंग स्पीड सही करिए। जैसे मैं लिखता हूँ, द क्विक द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग। ऐसे आप लिखकर अपने टाइपिंग स्पीड को सही कर सकते हैं।